मेरा नाम प्रकाश नारायण रोजतकर है। हाँ। मेरा फ़ोन नंबर 94 227 82 805 है। कहाँ रहते हैं आप? मैं जलगांव में रहता हूँ। अच्छा, और आपका अनुभव क्या रहा? मेरा अनुभव ये हुआ कि आपने जो मुझे आपके पास की जो गार्ड बोतल दिया था उस हाँ। मुझे बहुत फायदेशीर लगी मेरे को। वो जो सर्दी बुखार और सिर दुखने का बीमारी थी उससे मेरी अच्छी हुई। इसलिए वो बोतल का अनुभव मैंने मेरे आजू बाजू के लोगों को बताया डॉक्टर साहब। अच्छा अच्छा। तो उनको भी मैंने उसका इस्तेमाल करने के लिए मेरे पास से एक एक दो दो गुण दिया। कि मना उनको भी एक्चुअली उनको क्या क्या हुआ था उनको? उनको उनको सर्दी और उनका सिर दुख रहा था। अच्छा, मना वो घबरा तो नहीं गए थे वो घबरा टेस्ट गए थे। टेस्ट के लिए? घबरा गए थे हाँ। कि वो अपने को कोविड तो नहीं हुआ भाई, अपने को कोरोना को हुआ। तो इसके पहले मैंने उनको ये बोतल का इस्तेमाल करने को किया तो उनसे 2 दिन के कैसे बाद किया था इस्तेमाल? वो वहाँ का जो स्टीम? स्टीम था उसके अंदर मैंने उनको एक एक बूंद डालने को डाल दिया था और उसकी भाप लेने का बोला था। अच्छा। उन्होंने वो भाप 2 दिन लिया। फिर बाद में उन्होंने मुझे बोला कि मेरी सर्दी भी गई और मेरा सिर दुखना भी चला गया। अरे बाप रे। और बाद में ये बोतल मेरी ख़त्म होने के बाद में बहुत मुझे इम्पोर्टेंट लगने के बाद मैं आज और डॉक्टर साहब को वो बोतल लेने को आया और मैंने खुद 5 बोतल उनसे लिए ले। कहाँ है वो 5 मिनट? वो मेरे हाथ में है अभी। ये 5 बोतल मैंने लिए ले। वो अच्छा। मेरे खुद के बचाव के लिए और किसी को परेशानी हुई तो उनको भी मदद करने के लिए मैंने एक्स्ट्रा बोतल उनसे आज लिया है। वाह रे वाह, तो आप मना सेवा के लिए सेवा भाव भी आपके अंदर है। हाँ। ताकि मैं दूसरों को भी इस सेवा से लाभान्वित करूं और लोगों को इसका फायदा हो, ये आपकी आंतरिक भावना है। ये यस। बहुत सुंदर आपका मन है। बराबर बराबर। ये आप दर्शाता है इस आपकी बात से। ये जो बोतल है साहब, ये बोतल तुम्हारी इतनी महत्वपूर्ण है अच्छा। कि वो आगे बड़े हॉस्पिटल में जाने के लिए रुका कर देती है। अच्छा अच्छा और अच्छा। और गरीब लोगों का ये सही में गरीब लोगों की सुरक्षा सुरक्षा करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट इसके लिए उसका नाम गार्ड सही है फिर। तो उन्होंने मुझे उसका महत्व देने के बाद में मैं एक बोतल लिया था आपसे। लेकिन सही में आपकी जो औषधि है वो गरीब लोगों के लिए बड़े हॉस्पिटल में जाने के लिए रुकवाती है। ये मेरी मेरी गारंटी हुई है, मेरे दिल को मालूमात हुई है। इसलिए मैंने और उनसे आपसे 5 बोतल मेरे खुद के लिए और दूसरों के गरीब लोगों के लिए भी कभी इस्तेमाल करते हुए उनको अड़चन के लिए मैंने लिए। आप एक्चुअली कहाँ रहते हैं जलगांव में? मैं जलगांव में आकाशवाणी चौक में रहता हूँ। अच्छा। और आप क्या सर्विस करते थे? मैं न्यायालय में सेवानिवृत्त कर्मचारी हूँ। जलगांव जिले में? जलगांव जिले में। अच्छा अच्छा। थैंक यू। आपने आपका अनुभव सुनाया। मुझे भी अच्छा लगा कि ये प्रोडक्ट इतनी अच्छी तरह से काम कर रहा है, जिसका नाम कोरोना गार्ड है। और ये गार्ड जो है वो बहुत अच्छी तरह से सभी को लाभ देवे और आगे की जो समस्याएं हैं उनसे बचाव करे, एक सुरक्षा रक्षक की तरह, इसलिए उसका नाम गार्ड रखा हुआ है। थैंक यू। नहीं, वो ये जो औषधि है वो गरीब लोगों के लिए बहुत अच्छी है क्योंकि उनके पास में पैसा देला नहीं रहता। उन्होंने पहले कुछ तकलीफ हुई तो पहले इसका सही बात कहा। इस्तेमाल करने को होना ये मुझे मालूमात हुई है। इसलिए मैं आपके द्वार में दोबारा आया हुआ। थैंक यू। थैंक यू।